सर आपका शुभ नाम क्या हुआ? अनूप मित्तल। अनूप मित्तल जी, आप मतलब मेनली किस प्रोफेशन में हैं? कॉन्ट्रैक्टर हूँ, रोड बनाता हूँ। ओके, तो आपके पास कितनी गाड़ियाँ हैं सर? सब मिला के 48। 48 गाड़ी। ये ओली पेस को कब से जानते हैं सर आप? ओली पैस हो गया मुझको 8 महीने। 8 महीने हो गए। और आप छत्तीसगढ़ स्टेट में हैं? छत्तीसगढ़ स्टेट, डिस्ट्रिक्ट जसपुर। ओके, तो क्या फ़र्क लगा आपको ये लुब्रिकेंट यूज़ करने के बाद? गाड़ी गियर कम मांगती है, एवरेज में फ़र्क अच्छा है। मतलब गियर चेंज कम मांगती है? जी, गियर चेंज कम मांगती है, खासकर वैली एरिया में। वैली एरिया में तो मैं ये कहूँ कि जहाँ पे पहले 1 नंबर में गाड़ी चलती थी वहाँ 2 नंबर पे चढ़ती हो तो सही होगा? पहले जहाँ 2 नंबर, हाँ मतलब 1 नंबर तक आ जाती थी गाड़ी, अब गियर उतना डाउन नहीं करना पड़ता। डाउन नहीं, मतलब अभी 2 पे चलती है वो गाड़ी। राइट, वेरी गुड। और आपको कभी एवरेज वगैरह चेक किए क्या? एवरेज चेक किया, एवरेज अच्छा है, प्लस इंजन का साउंड बहुत बढ़िया है। साउंड बढ़िया है। सबसे बढ़िया फ़र्क तो इंजन ऑयल डालते के साथ साउंड में आ जाएगा। तो कितनी गाड़ियों में डाले होंगे आप अपने अभी तक? सारी गाड़ियों में। सारे में चेंज कर दिए। थैंक यू सो मच। जो गाड़ी खाली कंपनी की वारंटी पीरियड पे है उसको छोड़ के बाकी सब गाड़ी में ओली पेस्ट डाल दिया। चलिए, इवन कार में भी और बाइक में भी। बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच।